अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद आसिम। मैं आज आपको बताऊंगा कि ऑन कैमरा माइक्रोफ़ोन के हवाले से आपके पास डीएसएलआर कैमरा है या आईफ़ोन है या कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन है, आपको वीडियो शूट करनी है और आपको माइक की भी ज़रूरत है, तो मैं आपको इसके लिए बताऊंगा कि वो कौन सा माइक्रोफ़ोन है जो आपको वॉइस क्वालिटी को बहुत बेहतर बना सकता है। पूरे बजट के अंदर अच्छी चीज़, यानी अगर आप मार्केट में जाते हैं और एक कैमरा माइक्रोफ़ोन ढूंढते हैं तो सबसे पहले आपके पास जो ऑप्शन होता है वो रोड कंपनी का होता है। रोड कंपनी 2 से 3 माइक्रोफ़ोन आपको देती है, तो इसके लिए मैं सबसे पहले है जो कि ये 11 से 12 हज़ार की कॉस्ट में आपकी मार्केट से मिलता है। इसके बाद अगर आप देखते हैं वीडियो माइक प्रो है, जो कि आपको ऑन कैमरा वीडियो माइक्रोफ़ोन कहलाता है, जो सिर्फ डीएसएलआर कैमरा पर चलता है, नॉट सेल फ़ोन। इसकी कीमत सिर्फ 31,000 रुपये है, 31,000, जो कि मार्केट में आसानी के साथ मिल जाता है। लेकिन आपके पास बजट कम है, पैसे थोड़े हैं, काम भी करना है, तो इसका भी एक सलूशन है, वो है बोया कंपनी का माइक। बोया कंपनी में 2 तरह के माइक आते हैं, BYM1 और एक आता है BYMM1। आपके लैपटॉप के साथ पीसी, कैप रिकॉर्डर, सेल फोन के साथ आपका ये जो है माइक्रोफोन लग जाता है और आपकी रिकॉर्डिंग की जो ऑडियो है उसको बेहतर तरीके से शूट करता है। तो मैं आपको इसके साथ कुछ टेस्ट व्यू दूंगा कैमरा, और अपने सेल फ़ोन में से मैं इसको सारा क्लियरिफिकेशन हो जाएगी इसको इस्तेमाल करने के बाद क्या डिफरेंस क्या है। और हाँ, सबसे ख़ास बात यह है कि इस माइक की कीमत, जो कि मार्केट में तकरीबन 4500, लेकिन अगर आप इसे मेरी शॉप से परचेज़ करते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ये माइक्रोफ़ोन आपको जस्ट ओनली 3200 का बोया का BYMM1 माइक्रोफ़ोन आपको इजीली मिल जाएगा। अब हम चलते हैं इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ, फिर इसके बाद इसके कुछ टेस्ट व्यू मैं आपको देता हूँ। जी, आपको हम दिखा रहे हैं बोया का माइक, इसकी अनबॉक्सिंग की तरफ BYMM1। इसको ओपन करते हैं। जी, ये इसका कैटलॉग है, इसमें इसकी सारी डिटेल लिखी हुई है। तो तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये इसका विंडशील्ड कवर है, ठीक है। यानी कि जो कैंसलेशन नॉइस होती है, कहीं आप अगर आउटसाइड पर हैं या आप ज़्यादा या बहुत ज़्यादा शोर है, बहुत ज़्यादा हवा है, ठीक है, और ये इसका माइक्रोफोन है। ये इसके साथ इसका माइक्रोफोन है। ये विंडशील्ड के साथ ही होता है, ये उतर भी जाता है। उसके बाद ये इसका स्टैंड है। ये कैमरा के ऊपर कनेक्ट करने के लिए, माइक के लिए, यहाँ पर इसके साथ कनेक्ट होता है इस तरह से। और आप इसको जैक के साथ भी कनेक्ट कर सकते हैं। ये जो केबल है ये आप अपने मोबाइल के साथ कनेक्ट करके बोया माइक को तो इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और ये जो केबल है ये आप अपने DSLR कैमरा के साथ कनेक्ट करके तो इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इसके साथ ये इसका लेदर पाउच है, इसके अंदर, इसके कवर के अंदर रख सकते हैं। और इसके साथ ये विंडशील्ड है और इसका कवर और माइक है, और ये मोबाइल और कैमरा की केबल्स हो गई। ये आपका टोटल बॉक्स है।
तो हम आ गए हैं इसकी अनबॉक्सिंग के बाद वापस, और अब हम चलते हैं इसके साउंड क्वालिटी की तरफ। इसकी साउंड क्वालिटी क्या है सेल फ़ोन के साथ, इसकी साउंड क्वालिटी ये भी आपको मैं दिखाता हूँ, और एक नॉर्मल माइक के साथ इसकी साउंड क्वालिटी क्या है वो भी मैं आपको चेक करके बताता हूँ। हाँ जी, अब आपको जो आवाज़ आ रही है वो एक नॉर्मल माइक की आवाज़ है, और आप देख सकते हैं कि ये एक नॉर्मल माइक है, और इससे जो मेरा फ़ैसला है तकरीबन 1-1.5 फुट की दूरी पर है। अभी आपको जो आवाज़ आ रही है ये एक नॉर्मल माइक की आवाज़ है। और अब मैं आपको बोया का BY-MM1 कनेक्ट करके बताता हूँ, तो इसकी आवाज़ आपको समझ आएगी। तो कनेक्ट करके चेक करते हैं कि बोया माइक की साउंड क्वालिटी कैसी है। जी नाज़रीन, अब मैं अपनी शॉप के अंदर हूँ। बोया का BY-MM1 माइक इसके साथ कनेक्ट है, और अभी आप इसकी आवाज़ सुन रहे होंगे कि जो है कि बिल्कुल काफ़ी साफ़ सुथरी आवाज़ है, और नॉइज़ कैंसलेशन बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं आपको जो है ना अपना माइक उतार के तो इसकी आवाज़ चेक करवाता हूँ। ये नोवा 7i मोबाइल है। जी, मैंने अब अपना माइक उतार दिया है। अब आप देख सकते हैं कि इस मोबाइल की जो है ये अपनी आवाज़ है, और इसमें नॉइज़ कैंसलेशन भी है थोड़ी बहुत ज़्यादा है। तो बोया का माइक लगाने से जो है ना काफ़ी हद तक जो है ना इसकी नॉइज़ कैंसलेशन ख़त्म हो जाती है। व्यूअर्स, ये आप देख सकते हैं कि अब मैं रश वाली जगह पे मौजूद हूँ। मैंने बोया का माइक BY-MM1 कनेक्ट किया हुआ है। आप देख सकते हैं कि इसकी साउंड क्वालिटी जो है काफ़ी हद तक बेहतर है। नॉइज़ कैंसलेशन जो कि ख़त्म हो गई है, काफ़ी हद तक जो है ना नॉइज़ कैंसलेशन जो ख़त्म हो गई है। तो अब ये माइक मैं उतार कर भी आपको वीडियो बना के आपको चेक करवाता हूँ। व्यूज़, आप देख सकते हैं कि अब माइक उतार दिया है। अब माइक के बगैर इसकी जो है मोबाइल का जो बिल्ट इन अपना माइक है ये उसकी जो है अब रिकॉर्डिंग हो रही है। अब ये क्वालिटी ये इसकी है, ठीक है। उम्मीद है हमारी आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो ज़रूर लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए, और अपनी राय का इजहार कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिएगा, ताकि नेक्स्ट वीडियो आए तो फ़ौरन आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आप इस प्रोडक्ट पर डिस्काउंट हासिल करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन पर दिए लिंक के ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और हमारा डिस्काउंट अवेलेबल कीजिए। और नेक्स्ट वीडियो के अंदर एक नई वीडियो होगी जो कि नया रिव्यू होगा, नई टेक्नोलॉजी पर बात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स टू वॉचिंग माई वीडियोज़। अल्लाह हाफिज़।